अपन इसको क्या अभी क्या सेट मूव कर नहीं रहे हैं, होना जैसे चाहिए मतलब? अभी मतलब थोड़ा सा ज़्यादा स्टिक हो रहा है, मतलब मेरे ख्याल से गैप बहुत कम है ना। तो अपन क्या करें, हल्का सा पॉइंट वन ऊपर किया, चाहिए ऊपर ले आने के लिए, वो नीचे आने के लिए। फ्री हो गया। अच्छा इसको अपन Z0 इसको सेट कर देंगे इस पोजीशन पे। अच्छा, मतलब कि हल्का सा मूव होना चाहिए। हल्का सा मूव, मतलब एक गैप होता है ना, जितना अपन लेयर हाइट इधर मेंटेन करना ज़्यादा चाहते है हैं। और इधर कम है लेकिन। हाँ, अभी अपन एक पॉलीथिन और है, अपन उसको बाहर निकाल देंगे, बाकी ये थोड़ा सा बैंड है इसलिए अपन को फील हो रहा हो। ओके ओके। इसकी से ऊपर जाएगा 0.1 mm, उधर से 1 mm नीचे जाएगा। यहाँ से 1 mm ये अप डाउन का मोशन है, 0.1 क्रिफ्ट करना, 1 mm करना, 10 mm मूवमेंट है अपना। अच्छा मूवमेंट है, जैसे कि ठीक है। हाँ आप 10 कर दें। ठीक है, नीचे कर देते हैं। ये 10 mm ऊपर गया। अच्छा 10 mm सेलेक्ट करके आपको, ठीक है। अब 0.1, अच्छा 10 जा रहा है। ये लास्ट स्ट्रिप है जिसको इस पे डालना, वो अभी सेट हो जाएगा। क्या क्या Z0 करना, एंटर करना है, मतलब अच्छा अच्छा अच्छा, उस पोजीशन को Z0 कर दिया। हाँ, जीरो सेट कर, ठीक है। ठीक है। Z0 सक्सेसर रेस फ्रॉम नाउ, वो अपने आप रेस कर लेगा इसको, एंटर। ठीक है, अब ये पोजीशन जो उसकी लॉक नहीं किया, होम पोजीशन है, उसको लेके आने का, फिर से लॉक कर देंगे, एक बार दिखा देते हैं इनको। ठीक है, अभी इसको अपने लॉक नहीं किया, ये फ्री है, अच्छा है ना, इसको अपने लॉक नहीं किया। अच्छा फिर से वही कर रहे ओके हैं, ओके ओके। मूव जेट किया, होम पोजीशन किया, ठीक है। ठीक है, ये पोजीशन हो थोड़ा गया। सा हल्का सा मोशन अप किया, ज़्यादा अपना गैप नहीं है, थोड़ा बहुत चलता है इतना। जीरो किया, एंटर, इसको लॉक कर दो, इसको लॉक कर रहे हैं।